अगर आपको मैं सुबह उठाऊँ और सुबह उठते ही आपके 3 से 4 चांटे मार दूँ तो आपको कैसा लगेगा? आपको बहुत ही ज़्यादा गंदा फील होगा और आप शायद मुझसे लड़ भी पड़ो। तो सेम कंडीशन आप कर रहे हो अपनी कार के साथ में। जस्ट आप सर्दियों के अंदर अपनी गाड़ी को स्टार्ट करते हो और लेके निकल पड़ते हो। उससे क्या होता है, आपकी गाड़ी का जो इंजन है उसकी कंडीशन काफ़ी ज़्यादा ख़राब हो जाती है। ये मैं किस लिए बता रहा हूँ, क्योंकि अगर आप सेम प्रैक्टिस गर्मियों में करते हो तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, बट सर्दियों के अंदर आपकी गाड़ी के इंजन के अंदर जो इंजन ऑयल डला होता है वो स्लजी और थिकर हो जाता है एज़ कम्पेयर टू गर्मियों के मौसम में, क्योंकि उसका जो एटमॉस्फेयर है वो उसे कोल्ड करता रहता है धीरे धीरे और वो थिक हो जाता है। आप काफ़ी टाइम बाद चलाते हैं तब। तो आपको क्या करना है, अपनी गाड़ी को कोल्ड स्टार्ट करना है। जस्ट अपनी गाड़ी को स्टार्ट करें और उसको आइडल कंडीशन पे छोड़ दें कुछ टाइम के लिए, जिससे वो ऑयल काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट होके पूरे इंजन के अंदर फैल जाए और सारे इंजन के पार्ट्स को लुब्रिकेट कर दे प्रॉपरली। तो इससे आपका एक मोटा खर्चा बच जाएगा। बट अगर आप ये प्रैक्टिस रेगुलरली कर रहे हैं तो आप आ सकते हैं कार वैद्य पर अपनी कार को चेक कराने के लिए।